Assalamu alaikum everyone, welcome once again to the webinar session of DXN Middle East, the virtual platform of DXN Middle East. Tonight we have a very special speaker to present in front of you, and always I feel it as a privilege to introduce this great woman. When I say great woman, I really meant that, because the profile which I'm going to share with you, when we go through that profile, we feel that DXN is fortunate to get associated with this lady. And without much ado, I would like to tell certain glimpses of her very detailed profile. She's a medical doctor by profession, MBBS, obstetrician, gynecologist, infertility specialist, and she had completed assistive reproduction technology from King's College London, and she had also completed assistive reproductive technology in embryology from Australia, and she had taken postgraduate award in award from Warwick University in United Kingdom, and she is the associate director for a gynecologist and fertility hospital in United Arab Emirates. She was the ex-director of different hospitals in UAE, Bahrain, and Pakistan, and so many other things. I would like to, if I start reading the profile, I'll not be able to finish tonight's session, but still I would like to point out certain points from her profile to understand the importance of the lecture which you are going to listen, the importance of the person whom you are going to listen right now. She is the first Pakistani doctor to get the hands-on ART training in King's College London. She is the first Pakistani to achieve the postgraduate award in ART from Warwick University, UK. She is the first postgraduate of CPSP to achieve 2 degrees in different subjects in 1 year. And she is a silent ambassador of Pakistan. She had conducted around 300 lectures in 17 countries on health awareness. And she had achieved the coveted award of Wonder Woman in Reproductive Health by National Hero Foundation of Pakistan. And she has got one more accolade in her cap. That is nothing but the first lady diamond of DXN Pakistan. And ladies and gentlemen, I am talking about arguably one of the best doctor speakers of DXN world, who is none other than our all mentor, Dr. Asma Munir. Let me take the privilege to welcome Dr. Asma Munir. Hi, Doctor. Good morning. How are you? All good, Doctor. The platform is all yours, Doctor. We are very privileged to be a part of this session. Jazakallah khair, Salim, for such kind words. I'm nothing. I'm still a student and still associated with a lot of platforms to learn now. And learning never ends, you know. So thank you very much. And thank you, DXN World. Thanks, DXN Gulf, especially the triple S around us and the Sarbobin. So I take the proud privilege to talk about a product which is one of the beautiful product of our system in the world right now. Thank you so much, Doctor. Looking forward for the session. Stage is all yours. Okay. Thank you, Salim. Thank you. So, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafian, amlan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban. And rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. देखती आंखों और सुनते कानों को सबको मेरा सलाम और गुड मॉर्निंग. आज का सेशन बेइंतहा इम्पोर्टेंट भी है और वक्त की ज़रूरत भी है.
एक ऐसा प्रोडक्ट जो इस वक्त हमारी फार्मास्यूटिकल बैकग्राउंड से अगर हम उस कम्युनिटी को एड्रेस करते हैं, उसमें भी कोई ऐसा प्रोडक्ट हमें नहीं मिलता और हम सारी दुनिया इस तलाश में है कि कोई चीज़ ऐसी हो जो कूजे में जिसको दरिया बंद कर दिया जाए, यानी सब कुछ हमें एक छोटे से वैल्यू में या छोटी सी कंटेंट में मिल जाए। हम आजकल फास्ट फॉरवर्ड के में काम करते हैं, तो माइक्रोवेजी को मैंने अपने तौर पर उसकी खूबसूरती को बताने के लिए उसको ब्रेकअप किया, तो इट केम एज माई कंप्लीट वैल्यूएबल ग्रेट ग्रीन इनबिल्ट एनर्जी। इसकी पूरी इंपॉर्टेंस का अंदाजा हो जाता है कि माइक्रोवेजी एक ऐसा प्रोडक्ट है कि जिसमें वैल्यूएबल थिंग्स हैं, इनबिल्ट एनर्जी है, बहुत सारे फायदे हैं और इसमें कोई दवा शामिल नहीं है। तो अगर मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको ये बताती चलूं कि जब हम किसी की बात करते हैं तो जो किसी भी फूड सप्लीमेंट की बात करते हैं तो फिर हम इसको वैल्यू बताने के लिए पहले हमें रीजनिंग करनी पड़ती है कि हमें ये चाहिए क्यों और बेसिकली ये गिज़ा है क्या। जब गिज़ा की बात आती है तो फिर बात आती है सेहतमंद गिज़ा की, और जब सेहतमंद गिज़ा की बात आती है तो हम गिज़ा के ऊपर तवज्जो देते हैं कि सिर्फ खाना पीना, जिंदा रहना और मर जाना ही गिज़ा का काम, गिज़ा के ज़मरे में नहीं आता, बल्कि हम कुव्वत मुदाफ़ियत की इम्प्रूवमेंट के लिए और बीमारियों से बचने के लिए भी गिज़ा का इस्तेमाल हमारे जहन में होता है। तो न सिर्फ ये कि हमें वो चांसेस में बीमारी की तरफ जो ले जा रहे हैं वो रिस्क फैक्टर्स, अगर हम अपनी डाइट का ख्याल रखेंगे तो उन रिस्क फैक्टर्स को भी हम मिनिमाइज कर सकते हैं। अगर आप अपनी बॉडी को एक हेल्दी बॉडी देखना चाहते हैं तो उसको फीड भी उन हेल्दी फूड स्टफ से करना पड़ता है। तो हेल्दी डाइट ही आपको डिजीजेस से बचा सकती है, और हेल्दी डाइट में अगर आप एक लंबी लिस्ट देखते हैं तो सब्जियों से लेके फल, दूध, दालें, शुगर का ना इस्तेमाल, एडिक्शन का छोड़ना, चिकनाई का छोड़ना, ये सब शामिल है। बचपन से ये स्लाइड हम देखते आ रहे, लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो सुबह घर से निकलने से पहले ये फैसला करते हैं कि भाई आज मेरी गजा की ये ज़रूरत है, या मेरी उम्र के हिसाब से, या मेरी वज़न के हिसाब से, या मेरी जेंडर के हिसाब से, या मेरी रिप्रोडक्टिव हेल्थ की हिसाब से मुझे ये गजा खानी चाहिए, मेरे बच्चे को ये खानी चाहिए, मेरी वालदा को ये खाना चाहिए। क्या हमारे यहाँ इस किस्म की कोई प्रैक्टिस है? यानी हार्वर्ड स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ के इस प्रिज्म ने, इस ट्रायंगल ने किताबों में तो जगह बना ली, लेकिन शायद हमारी जिंदगियों में इतनी जगह नहीं बना पाए। इसीलिए हमने बहुत सारी उन प्रॉब्लम्स को जो हम अवॉइड कर सकते थे, रिसर्च ने साबित किया कि लाइफस्टाइल चेंजेस, एडिक्शंस, पानी की कमी, लैक ऑफ एक्सरसाइज और अनहेल्दी डाइट एक लार्ज परसेंटेज हमारी बीमारियों की वजह बन जाती है। इनमें बाज़ुका डिफरेंट फैक्टर्स ऐसे भी हैं जो हमें नंबर ऑफ इयर्स में कैंसर तक ले जा सकते हैं। तो व्हाट वी आर, व्हाट वी ईट, और जो हम खाते हैं और जो हम नहीं खाते हैं उसका हमारी जिंदगी पर बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है। और तो हमें अपनी उस प्लेट को जिसमें हम सिर्फ अपनी जुबान के लिए या अपने पेट के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसको हमें अपने मुस्तकबिल के लिए भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। बचने के लिए स्मार्ट फूड चॉइसेस करनी पड़ेंगी ताकि हम सेहतमंद रहें, अच्छा महसूस करें और फिर फाइट बैक कर सकें और अपने डायमेंशंस को भी कम कर सकें, अपने वजन को भी बेहतर कर सकें। तो वर्ल्ड कैंसर रिसर्च ने और अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ने कुछ रिकमेंडेशंस की कि आपको अगर खुदा ना खासा कैंसर से ही बचना है, जो कि इस वक्त दुनिया का नंबर वन कॉज ऑफ डेथ है, तो आपको जितना दुबला रह सकते हैं रहिए, एक्टिव रहिए, एनर्जी फूड को, शुगरी ड्रिंक्स को अवॉइड कीजिए, सब्जियों पे तवज्जो दीजिए, सब्जियां इस्तेमाल कीजिए, रेड मीट कम इस्तेमाल कीजिए, प्रोसेस फूड ना लीजिए, एडिक्शन से बचें और नमक कम करें और दवाओं के ऊपर तकिया करना छोड़ दें। तो वो सब्जियां जो कैंसर के खिलाफ थी, एक लंबी लिस्ट है में, अदरक लहसुन से लेके और टमाटर तक, ग्रीन टी से लेके और कलौंजी तक, ये तमाम चीज़ें शामिल हैं और आप सब इसकी अहमियत से वाकिफ़ हैं।
हमें चूज करना पड़ेगा ऐसे वेजिटेबल्स को कि जो हमें ताकत के साथ साथ विटामिन्स के साथ साथ हमें फाइट बैक करना भी सिखाए। 1970 में डेनिस बर्केट, एक ब्रिटिश फिजिशियन, जिन्होंने कहा कि भाई अगर हम हाई फाइबर डाइट लेते हैं तो हमें आंतों की खराबियों से हमारी बचत हो जाती। इसी तरह उन्होंने कहा कि वो मुल्क जिनमें हाई फाइबर डाइट इस्तेमाल होती है उनमें आंतों का कैंसर की शरह कम है। एनिमल प्रोडक्ट्स में कोई फाइबर नहीं होती, ये याद रखिए। तो इसलिए हमें एनिमल प्रोडक्ट्स से भी इस्तेमाल करना है क्योंकि हमें प्रोटीन्स तो चाहिए, लेकिन रिलाय करना है हमें हाई फाइबर डाइट पे और अपने डायमेंशंस को, अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करना है। कुछ ग्रेन्स हैं, कुछ फ्रूट्स हैं जिनमें हमें कैंसर फाइटिंग एलिमेंट्स मिलते हैं, वो सब आप लोग अगर ज़रूरी तौर पर कभी कभी ज़्यादा भी इस्तेमाल कर जाते हैं, लेकिन हमें उनकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं है। तो क्या हाई फाइबर कैंसर फाइटिंग फूड्स में इतनी ढेर सारी चॉइसेस के बाद क्या उसे हम प्रैक्टिकली अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं? मैं तो नहीं देखती। आज भी हम शॉर्टकट्स में ऑर्डर कर रहे होते हैं, आज दिल ने चारा खाना पकाने का, भाई चलो जंक फूड मंगा लिया। वैरायटी ऑफ टेस्ट के ऊपर जाते हैं, वैरायटी ऑफ ब्रांड्स के ऊपर जाते हैं, लेकिन वैरायटी ऑफ क्वालिटी पे नहीं जाते, जिसकी वजह से हमारे दिल से लेके हमारे दिमाग तक, हमारे स्किन से लेके हमारे आसाए रईजा यानी हमारे वाइटल ऑर्गन्स तक गैर महसूस तरीके से बीमारी की तरफ चलना शुरू हो जाते हैं। सबसे बढ़कर कैंसर के बाद हमारा दिल। अगर हमारे दिल की शरियानों में कुछ चीज़ें जमा होने लग जाएं जो कि कोलेस्ट्रॉल की वजह से हों या उसकी अपनी सूजन सोजिश हो, तो हमारी वो रगें जो हमारे दिल को जिंदा रखे हुए हैं ऑक्सीजन सप्लाई करके, वो हमें हार्ट डिजीज की तरफ ले जाती हैं। तो हमें हार्ट हेल्दी डाइट के ऊपर जाना पड़ेगा, एडिक्शंस को कम करना पड़ेगा, एक्सरसाइज को बढ़ाना पड़ेगा, अपने आप अपने दिल की फीड करने का, दिल की फीड यानी जिस तरह आप एक इम्पॉर्टेंट फीड किसी डायबिटीज को आप बताएं कि भाई तुम्हें डायबिटिक डाइट लेनी, इसी तरह एक दिल को जो कि आपको जिंदगी बख्श रहा है दिमाग के बाद, ऑक्सीजन की फराहमी दे रहा है, आपको खड़ा रखे हुआ है, उसकी सेहत के लिए हम क्या करते हैं? हम मछली का इस्तेमाल कितना करते हैं, सब्जियां कितने खाते हैं, चिकना कितना कम करते हैं, कितनी वैरायटी ऑफ फूड हम करते हैं, ये तमाम हमारे लिए एक रोजाना का मसला है। तो न्यूट्रिशन, अब हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम, इस वक्त जो हम लड़ाई लड़ रहे हैं COVID-19 से, उसमें हमारा पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्किन से लेके अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक से लेके और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक तक रिस्क पैक में आ जाता है। और वो लोग जो खास तौर पर एलर्जीज या इस सिस्टम की कमजोरियों का शिकार हैं, तो उनको तो और भी ज्यादा ध्यान देना पड़ता है कि एक ऐसी डाइट लें जो इस सिस्टम की सिक्योरिटी का भी जमानत दे, उसको भी रिजिस्ट करे इन्फेक्शन से। तो ऐसे बेनिफिशियल न्यूट्रिएंट्स जो कि अस्थमा और ब्रोंकाइटिस को बचाएं, उनमें विटामिन सी और एसेंशियल फैटी एसिड्स आते हैं, और जिनमें आप जानते हैं ओमेगा 3 का नाम है, ओमेगा 6 का नाम है, लो कैलोरी मीट या ग्रेट सोर्स ऑफ प्रोटीन्स ओमेगा 3 के लिए। अब ऐसा तो दिखना नहीं चाहते हम, देखने में खातून खूबसूरत हैं, लेकिन इनकी अपनी जिंदगी को कितना खतरा है इससे। ये तो हमारे रिक्वायरमेंट, हर शख्स दिखना भी अच्छा चाहता है, महसूस भी अच्छा चाहता है करना, लेकिन करने उसकी कोशिश के लिए हम क्या कितनी मेहनत करते हैं। तो उसके लिए हमारे पास अल्लाह ताला ने ऐसी नेमतें हमें दे रखी हैं जो कि थैंक्स टू डॉक्टर लिम, उन्होंने एक कूजे में बंद कर दिया और उस कूजे का नाम था माइक्रोवेजी। माइक्रोवेजी वो गजा है कि जिसके आगे तमाम गजाएं जो हैं, जिसके लिए कहा जाता है कि डाइट दैट विल एंड ऑल डाइट्स, यानी इट्स अ कम्प्लीट सब्स्टिट्यूट। अगर हमें कोई मुझे अगर कहे कि भाई किसी मुल्क में जाना है, वहाँ पे तुम्हारी इस वक्त खाना नहीं मिलेगा, तो मैं अपना माइक्रोवेज उठा के ले जाऊँ और पानी और दूध दही में मैं उस पर जिंदा रह सकती हूँ। यानी ये एक ऐसा खाना है जो न सिर्फ कंप्लीट है, जिंदगी की जमानत भी देता है और सेहत की जमानत भी देता है, और एक ऐसा खूबसूरत खाना जिसके अंदर 27 तरह के कुदरती अज्जा शामिल है। और ये कुदरती अज्जा मैं नाम से तस्करा करूँगी, वक्त हमें इसकी इजाज़त नहीं देता कि इंडिविजुअली एक एक इसकी खूबसूरती पे जाऊं, लेकिन मैं टच जरूर करूंगी ताकि आपको, और आप सब जानते हैं इन तमाम अज्जा को, क्योंकि हम रोजाना अपने खाने में इसको इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम माइक्रोवेजी क्यों लें? मैं तो, वजन मेरा कम है,
मेरा वजन ज्यादा है तो मैं माइक्रोबेजी क्यों लूं? मुझे माइक्रोबेजी सिर्फ एनर्जी के लिए नहीं लेना, वजन कम करने के लिए नहीं लेना, लेकिन उसके पीछे जो फिलॉसफी है वो ये है कि जब हम कोई भी गजा इस्तेमाल करते हैं और उस गजा का इस्तेमाल नहीं होता, वो एनर्जी जो उस गजा से मिल रही है उसको इस्तेमाल नहीं किया जाता तो वो एडिपोज टिश्यू में कन्वर्ट हो जाती है और ऑब्वियसली वो जमा हो जाती है। और इसी वजह से जब ज्यादा इनटेक ऑफ एनर्जी सोर्सेज होता है और एक्सपेंडिचर चेक एंड बैलेंस हमारा इनएडिक्वेट होता है तो फिर हमें हमारे लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की जो रिक्वायरमेंट है वो हैम्पर हो जाती है। तो क्लासिफिकेशन अगर हम ओवरवेट होने में दुनिया में मानी जाती है WHO की तरफ से, उन्होंने कहा कि जी BMI क्या है, आपका बॉडी मास इंडेक्स है, आपकी हाइट और वेट के हिसाब से एक रेशो निकाला गया और उसके हिसाब से आप एक आसान फॉर्मूला बता दूं कि जितनी आपकी हाइट है उसको अगर आप सेंटीमीटर्स में लें जैसे 160 सेंटीमीटर तो आपका वजन 60-65 केजी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, विच टर्न्स इनटू 22 से 25 BMI तक जो है वो हम नॉर्मल लेते हैं, जिसको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं होती कि हमें ज्यादा कोशिश करनी पड़ेगी वजन कम करने की। तो उसके लिए नॉर्मल वेट, ओवर वेट, अंडर वेट, यानी दोनों एक्सट्रीम्स गलत हैं। ओवर वेट होना भी कम है गलत है और अंडर वेट होना भी गलत है। और जाहिर है ओबेसिटी की जब क्लासिफिकेशन आती है तो वहां से हमारी जिंदगी को धड़के शुरू हो जाते हैं और जिनका BMI 25 से ऊपर है उनको तमाम चीज़ों से फिर गुजरना पड़ता है, एक मुश्किल। अब अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ जाएं तो वक्त ने साबित किया, डार्विन की थ्योरीज ने जो कि कहीं गलत कहीं सही, कि हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफस्टाइल ने हमें हमारे शेप्स को चेंज किया, हमारी बॉडी को चेंज किया और आहिस्ता आहिस्ता आप देख सकते हैं कि हम काउच पोटैटोज बनते चले गए। तो एपिडेमियोलॉजी में लोगों ने देखा कि 30% हर साल, हर 10 साल में इजाफा होता चला जाता है, जिससे हर गवर्नमेंट को जो कि हेल्थ केयर सिस्टम में है उसको बिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान उठाना पड़ता है। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी कम हो जाती है, न सिर्फ लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हो जाती है, क्वालिटी ऑफ लाइफ भी खराब हो जाती है। शुगर, ब्लड प्रेशर, हार्ट, स्किन, थायराइड, ये सब एक हमारे सर पर लटकना शुरू हो जाते हैं। तो अगर हमें ये हेल्दी बेबीज अच्छे लगते हैं, हेल्दी लोग अच्छे लगते हैं, लेकिन हमें उनकी कॉम्प्लिकेशन को सामने रखना चाहिए, तो वहाँ पर अब हमें ज़रूरत है ऐसी ग़िज़ा की जो फाइबर डाइट हो, एसेंशियल वाइटमिन्स हों, फैटी एसिड्स हों और हमारी ज़िंदगी को जो ये धड़के उस मोटापे ने दिए हैं उससे भी लड़ सकें। अक्सर लोग जब भी, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, जब भी हमसे कोई बात करता है कि भाई कैसे ये वज़न बढ़ गया, तो जवाब यही आता है, डॉक्टर साहब मैं तो कुछ खाता ही नहीं, खाती नहीं, और मैं तो कभी मीठा नहीं खाता, मैं तो कभी नमक ज़्यादा नहीं लेता, फैट फ्री डाइट लेता हूँ, फिर भी वज़न है कि बढ़ता चला जा रहा है। और ये सवाल हर एक के दिमाग में है कि ऐसा कौन सा रीज़न है कि जो हमारा वज़न बढ़ता है। तो वज़न बढ़ने की बहुत सारी वजूहत हैं, जेनेटिक्स से लेके मेटाबॉलिक स्लोनेस तक, एपेटाइट से लेके बिहेवियर और कल्चरल फैक्टर्स तक, हम जहाँ जिस खत्ते से बिलोंग करते हैं उस खत्ते की जो कल्चरल स्टाइल्स है खाने का वो हमें उन परेशानियों की तरफ ले जाता है कभी कभी। तो जितना स्लो मेटाबॉलिज्म है वो हमारी बीमारी की वजह से भी हो सकता है, जिनमें थायराइड सबसे बड़ा है। एपेटाइट रेगुलेशन का ताल्लुक हमारी साइकी से भी है, जितना लोग डिप्रेस होते हैं वो ज्यादा खाते हैं, सोचते नहीं। और एनर्जी एक्सपेंडिचर, अब जैसे अब आप COVID-19 में घर में बैठे हुए तो आपकी मोबिलाइजेशन कम हो गई, जब मोबिलाइजेशन कम हो गई और वक्त ज्यादा हो गया तो फिर वो खाने का जो एक तवाज़ुन है वो बिगड़ गया। और इसी तरह ये आहिस्ता आहिस्ता करके ये पॉइजन जो है वो कंट्रीब्यूशन हमारा सोशियो इकोनॉमिक हो, चाहे वो हमारी एडिक्शन की दूरी हो, हार्मोनल इम्बेलेंसेज हो, या हमारी इमोबिलाइजेशन हो, या साइकिक या इमोशनल फैक्टर्स हो, हमें वेट गेन की तरफ ले जाते हैं। और बाज़ दवाएं भी ऐसी हैं कि जो लेना लाजमी है हमारी ज़िंदगी के लिए, लेकिन उनके साइड इफेक्ट्स में वज़न का बढ़ना शामिल है। और जब हमारे पास सवाल आता है कि भाई हमें इतना मुश्किल क्यों है वज़न कम करना, वज़न कम करना इसलिए मुश्किल है कि उसमें बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊँगी, दिमाग से लेके और हमारे इमोशंस तक, लाइफस्टाइल से लेके एनवायरनमेंट तक, ये तमाम फैक्टर्स हैं जो हमें मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ओबेसिटी की तरफ ले जाते हैं, जिनमें सांस की नालियों से लेके गुर्दा तक, हमारे जॉइंट से लेके हमारी रगें तक, हमारे पेनक्रियास से लेके हमारी आँखें तक, यानी कोई ऐसा जिस्म का हिस्सा नहीं है जो इसकी वजह से खतरे में ना हो। जब इसके ऊपर रिसर्च की गई तो अमेरिका में इस रिसर्च ने ये बताया कि जितनी ज़्यादा
आपका वेट बीएमआई बढ़ता है उतना इंसिडेंस ऑफ टाइप 2 डायबिटीज बढ़ जाता है। इसी तरह जितना ज्यादा आपका वेट है उतना ही आपको हाई रिस्क फैक्टर होता है ब्लड प्रेशर का, और इसी तरह सडन डेथ के भी रीजंस ओबेसिटी में चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये वो चीजें थी कि जिसने हमें खौफ में मुब्तला कर दिया। तो अब लोगों ने सोचना शुरू किया भाई अब इसको कैसे ट्रीट करें। तो पहली बात अपना बीएमआई निकालें, बीएमआई नहीं भी निकालें तो आप अपनी हाइट से अपना वजन मुनासिब वजन का तजिया करें, अपना डायमेंशन लें, वेस्ट का सरकमफेरेंस लें, और फिर सोचें कि आप कहाँ खड़े हैं, आपका ब्लड प्रेशर, आपके शुगर, आपका कोलेस्ट्रॉल, आपका लाइफस्टाइल क्या कहता है, और आपकी लैब्स क्या कहती हैं, आपके केमिकल फैक्टर्स जो किसी भी इंसान को मर्ज की तरफ कंफर्म करते हैं किसी भी इंसान की क्लिनिकल स्टेट को, वो किस तरीके से मोटिवेट किया जा सकता है वेट लॉस के लिए, ये सब चीज़ों के लिए आपको अपनी डाइट को रिकमेंडेशन चाहिए, आपको फिजिकल एक्टिविटी का एक गोल चाहिए, डाइट थेरेपी, एक्टिविटी, दवाएं, यानी आपका मिजाज, आपका रवैया, और साथ में फिर कभी कभी हमें ऑपरेशन का सहारा लेना पड़ता है। ये एक पिक्चर है जो बहुत आजकल फिट है हम सबके ऊपर, स्क्रीन टाइम। हम कितना वक्त स्क्रीन टाइम में गुजारते हैं, इसके भी एक स्टडी की गई, उन्होंने कहा कि अगर आप अपने स्क्रीन टाइम जो है 2 घंटे से ज्यादा है तो आपका वजन बढ़ने का स्पीड बढ़ जाती है। तो ये ट्रायल्स मौजूद हैं जिन्होंने ये बताया कि जिस तरह टेलीविजन व्यूइंग हो या कंप्यूटर पे आप बैठे हैं या अब तो मोबाइल्स के आप वक्त गुजार रहे हैं तो वो भी ओबेसिटी का एक बहुत बड़ा कॉजिटिव फैक्टर है। दिस पार्टिसिपेशन इन दिस लाइफस्टाइल वो आपकी फिजिकल एक्टिविटी को कम करता है, और 5-15% बेसलाइन अगर आप अपना स्क्रीन टाइम कम करते हैं तो अपनी ओबेसिटी को ट्रीट कर सकते हैं। अब हमारे पास वेट वॉचर्स जो अपने आप को फिट रखना चाहते हैं, उनको खर्च करना है तो इतना खर्च करना है, यानी क्रेक कंसल्टेशन अगर आप किसी से वेट मैनेजमेंट की कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो उसमें आप खर्च करेंगे, यानी क्या क्या इस वक्त आपके पास ऑप्शन मौजूद हैं अपने वजन को कम करने के लिए। पहले तो आपको पैसे चाहिए स्पेशल डाइट के लिए, कंसल्टेशन के लिए, फिर आपको क्लब्स ज्वाइन करने हैं, जिम ज्वाइन करने हैं, सिस्टम्स में जाना है, लॉग इन करना है, और फिर डाइट्स के अपने अपने मुश्किलात हैं, और अगर नहीं तो फिर आपको मेदे को छोटा करवाना है या बेरियाट्रिक सर्जरी की तरफ जाना है। ये सब एक तकलीफ दे अमल, और फिर ऑब्वियसली फाइनेंशियल कंट्रेंट सबके सामने है। तो हमारे पास एक ऐसा शॉर्टकट मौजूद है जो मशरूम्स और वेजिटेबल्स से बना हुआ, जो कि कुदरती तौर पर इंसान की बनाई हुई कोई भी चीज़ नहीं है इसमें, और इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो सब इंतहा से ज़्यादा मुस्तनद एविडेंस बेस्ड, क्लासिकल टाइप ए एविडेंस बेस्ड प्रोडक्ट्स इसमें शामिल कर दी गई, और उसको फिर रोज़ाना के इस्तेमाल ने आपको एक बेहतर तौर पर वेट मैनेजमेंट की तरफ भी ले गए और बहुत सारी चीज़ों की भी जानकारी भी आपको मिल गई। मैं आपको अब दर्जा बदर्जा बताऊंगी कि डिएक्सन माइकोवेजी में क्या क्या चीजें, स्पायरोलिना, मोरिंडा सिट्रोफोलिया उसके पत्ते, लाइन्स मेन इसबगोल के नाम से जानते हैं आप साइलियम ग्रेन को, सेलरी, मलबरी लीव्स, जिंको बायलोबा पूरी दुनिया में छाया हुआ एज एन एंटी ऑक्सीडेंट, जिंजर, लेमन ग्रास, मशरूम्स की एक वराइटी जो कि हाइएस्ट टाइप ऑफ मशरूम जिनमें गैनोडर्मा भी उसी फैमिली से है, ग्रीन टी, पेरिकार्पियम सिट्री रेटिकुलेटा जिसको आप इमली के नाम से जानते हैं, और मुख्तलिफ ओइस्टर मशरूम्स हैं, स्वीट कॉर्न है, लाइम है, ऑरेंज है, स्टार एनिस अपने आप बिरयानी में इस्तेमाल करते हैं, लौंग, दारचीनी। अब आप सोचिए इनमें से कोई भी एक चीज दवा है, तो इसमें सोचने की कोई बात ही नहीं है, इसमें खौफ ही कोई नहीं है कि जिसको इस्तेमाल करने से आपको कोई नुकसान हो सकता है। इसको इस्तेमाल कैसे करेंगे, एक स्कूप आप लें गर्म पानी में, नॉर्मल पानी में, उसको अच्छी तरह हिलाएं, दिन में 1 दफा या 2 दफा ले सकते हैं, इसमें डिशेस भी बना सकते हैं, मैं आपको 9 डिशेस बता सकती हूँ जो कि माइक्रोवेजी से बनाई जा सकती हैं, उसको मैं आखिर में तस्करा करूँगी। एक दफ़ा अगर बॉटल खुल जाए तो आपको ठंडी जगह पर रखना है, क्योंकि जाहिर है ये खाना पीने की चीज़ें हैं, खराब हो सकती हैं। आइए अब साइंटिफिक फैक्ट्स की तरफ, के एक स्कूप से कितना आपको फ़ायदा मिल रहा है, कितनी एनर्जी, 18 किलो कैलोरीज, कार्बोहाइड्रेट सिर्फ 4.3 ग्राम, शुगर 0, प्रोटीन 0.1 ग्राम, टोटल फैट 0.1, कोलेस्ट्रॉल की 0, डाइटरी फाइबर 3 ग्राम, सोडियम 4.3। देखिए सोडियम भी जिंदगी है,
सोडियम की एक मखसूस मकदार आपके दिल को जिंदा रखने के लिए, आपके मसल्स को सेहत देने के लिए जरूरी है। तो ये वो तमाम चीजें जो कि आपको सिर्फ एक स्कूप से मिल जाती। अब अगर हम इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट्स पे बात करें तो फूड एंड मेडिसिन की ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत स्पेशल इंटरेस्ट सोडियम ग्रेन के ऊपर हमारी किताबों में, हमारी साइंटिफिक बुक्स में, हमारी मेडिकल की बुक्स में, सर्जरी की बुक्स में, खासतौर पर कॉन्स्टिपेशन के इलाज के लिए, लो कैलोरीज के लिए, हाई फाइबर के लिए साइंटिफिक एविडेंस मिलती है कि एक ऐसा अल्लाह का एक तोहफा है ये कि जो दुनिया भर में, यानी लोग दवाओं के तौर पर इसके कैप्सूल बना के, इसको पानी में मिला के सिर्फ खाली सोडियम ग्रेन को इस्तेमाल करते हैं, और उससे न सिर्फ हमें आंतें साफ होती हैं, उससे हमें एक कोलेस्ट्रॉल कम होता है। इस न्यूमरस स्टडीज हैं जिन्होंने हाई फाइबर को प्रिवेंशन ऑफ कैंसर की तरफ भी बताया। तो ट्रीटमेंट किस चीज़ में, सोडियम खुद एक अद्वियाती खसूसियत रखता है इसबगोल, जिसमें हमें दोनों सूरतों में, अगर डायरिया है या कब्ज है, दोनों सूरतों में फाइबर जो है आपको इंटेस्टाइनल एक्टिविटी को ऑर्डरली कर देता है, यानी मुतवाजन कर देता है। अब बवासीर में वजह कॉन्स्टिपेशन, रेक्टल ब्लीडिंग में, फिशर में वजह कॉन्स्टिपेशन, थायराइड में एक वन ऑफ द साइन कॉन्स्टिपेशन, टेंशन में लोग पानी कम पीते हैं या आदत पानी कम पीने की है तो मुसीबत, और फिर जब एक कोई गटर ब्लॉक होता है तो आपको अंदाजा है कि बॉडी कितना टॉक्सिक हो जाएगी। तो जब आपकी एक रवानी आती है, आंतों से ही सारी कुछ है, सारी जिंदगी आपकी आंतों पर डिपेंड करती है, क्योंकि जो आप खाते हैं अगर वो खून में शामिल नहीं होगा तो वो आपको फायदा भी नहीं देगा, चाहे वो दवा हो चाहे गजा। तो लो डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल को अगर रखना है, या शुगर को भी मेंटेन करना है, ब्लड प्रेशर को मेंटेन, फाइबर और लेके जाएगा तो ब्लड प्रेशर भी मेंटेन होगा, सॉल्ट और सोडियम पोटेशियम का बैलेंस होगा तो ब्लड प्रेशर भी मेंटेन होगा, और जब कोलेस्ट्रॉल मेंटेन होगा तो हार्ट को भी धड़का कम होगा, और जाहिर है कैंसर की तो बचत है। लेकिन इसके साथ साथ आपको इस रवानी को साफ साफ रखने के लिए पानी की मकदार बढ़ानी पड़ेगी, कम से कम 2 लीटर, 2.5 से 3 लीटर पानी, या 8 से 10 ग्लास, मिनिमम 6 से 8 ग्लास पानी इसके इस्तेमाल के साथ जरूरी है ताकि उसे वो फ्लश कर सके। आइए अब एक और सब्जी जो कि हमारी सेहत के लिए अल्लाह ताला ने एक ऐसा तोहफा दिया, जिसके अंदर एक ऐसा हार्मोन है एंड्रोस्टेरॉन, जो तमाम हमारे पसीनों की वजूद को कंट्रोल करता है, सेलरी हमारे जॉइंट्स की सोजिश को रोक सकता है, हमारी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन को, इन्फ्लेमेशन को रोक सकता है, आर्थराइटिस की अवामिल को बेहतर कर सकता है, और नर्वस एग्जॉशन या स्ट्रेस को कम कर सकता है। तो ये चीज़ सेलरी की इफादियत आपको मिल गई, इसके लिए कोई हमें रॉकेट साइंस नहीं चाहिए। आम रोज़ाना आप सेलरी इस्तेमाल नहीं करते इतनी मकदार में, आपको ऑलरेडी ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस सेलरी आपको पाउडर फॉर्म में मिल रही। इसी तरह शहतूत के पत्ते, मलबरी लीव्स के लिए साइंस ने और आयुर्वेदिक ने, नेचुरल फूड साइंटिस्ट ने साबित किया कि इसके पत्ते से लेके और इसके फल तक सांस की तकलीफों से लेके कोलेस्ट्रॉल की कमी को कम करने के लिए और हार्ट को सेहतमंद रखने के लिए, बैक्टीरिया को और एसिडिटी ऑफ यूरिन को ख़त्म करने के लिए मलबरी इस्तेमाल किया जाता है। और आज भी तमाम दुनिया शहतूत के पत्तों को और शहतूत को हम अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए एक कुव्वत मुदाफ़ियत का जरिया समझते हैं, और वक्त ने साबित भी किया कि जहां सब कुछ हमारी दवाएं भी जब एडजुवेंट थेरेपी मांगती हैं तो हम डॉक्टर्स भी ऐसे मलबरी लीव्स या ऑर्गेनिक मलबरी को हम एडवाइस करते हैं कि इन दवाओं के साथ, इन गजाओं के साथ आप इसको इस्तेमाल करें। तो इसका क्या फ़ायदा है, सांस की तकलीफ में, मसाने की या गुर्दे मसाने की प्रॉब्लम्स में फ़ायदा करता है, कोलेस्ट्रॉल में, अल्सर में, यानी अल्सर का मतलब कोई भी स्किन का टुकड़ा अपनी जगह से हट जाए, यानी चोट पहुंचाई हुई स्किन, अब चाहे वो मैदे में हो चाहे वो स्किन में हो, ये उसकी रिपेयर करता है। एंटी एजिंग, हम कोई भी बूढ़ा होना नहीं चाहते, तो जितना आपको यंग रखना है तो आपको सब्जियों का सहारा लेना पड़ता है, उनमें से एक ऐसी गजा मलबरी भी है कि जो आपको एंटी एजिंग या उस तेज रफ्तार एज के उन अवामिल से, उन असरात से बचाती है। फिर आइए अब याददाश्त के ऊपर, दिमाग अगर आपका सही है, याददाश्त सही है, कभी आप बूढ़े नहीं होते।
तो और अल्जाइमर्स आजकल कितना कॉमन है, अल्जाइमर्स की वो याददाश्त की कमी जो वक्त के साथ साथ खवातीन में बहुत ज्यादा देखी जाती है ड्यू टू हार्मोनल इम्बेलेंसेस आल्सो, और चक्कर आना, गर्दन के मसाइल हो, स्पाइन का मसला हो, कान का मसला हो, दिमाग का मसला हो, अगर वर्टाइगो है और वर्टाइगो की दवाएं भी चल रही हैं, अगर आप शहतूत का इस्तेमाल करते हैं तो वो आपको फायदा देता है। तो ये मलबरी लीव्स आपको माइक्रोविटामिन मिल जाते, माइक्रोविटामिन मिल जाते। अदरक, अदरक के बारे में मैं क्या कहूँ, आप सब जानते हैं कि दुनिया में आज अदरक के इस्तेमाल, चाहे वो प्रेग्नेंट खवातीन हो या एक बदहजमी का छोटा सा मसला हो या सर में दर्द हो या फ्लू हो या कोलेस्ट्रॉल का मसला हो, साइंस ने साबित किया कि वेट रिडक्शन से लेकर और प्रेगनेंसी की मतली की कैफियत तक अदरक जो है आपको फायदा देती। सांस की तकलीफों के लिए, सोजिश के लिए लोग अदरक की चाय पीना पसंद करते हैं और इसमें अदरक की एक मकदार शामिल है। इसी तरह लेमन ग्रास आज पूरी दुनिया में इस्तेमाल की जाती है ग्रीन टी के अंदर और उसके तमाम गजा के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। हम में से आज 40% लोग किसी न किसी तौर पर स्ट्रेस ओरिएंटेड प्रॉब्लम्स का शिकार है। स्ट्रेस सबको है, चाहे वो कितनी किस्मों का, मैं अभी आगे जाके तस्करा करूंगी, लेकिन नर्वसनेस और स्ट्रेस और एंग्जाइटी इस वक्त तो बहुत ही ज्यादा है पूरी दुनिया में। इस वक्त इतना एंग्जाइटी का फैक्टर हम लोग मिस कर रहे हैं उसको मैनेज करने के लिए, वो ये कि हमारे पास कोई दवा ऐसी नहीं है कि जो एंग्जाइटी को बगैर साइड इफेक्ट के कंट्रोल कर सके। तो सिर्फ हमारा लाइफस्टाइल और हमारी गजाएं वही हमारे स्ट्रेस को स्ट्रेस बस्टर कहला कर सकती। तो लेमन ग्रास इज वन ऑफ द नेचुरल इंग्रेडिएंट। शिटाकी मशरूम की वो एक फैमिली जो कि इम्यूनिटी को भी एनहांस कर रही है, एंटी वायरल प्रॉपर्टीज भी है, एंटी एलर्जिक भी है, एंटी आर्थरेटिक भी है और जाहिर है एंटी कैंसर भी है, ये भी इसमें शामिल है। नींबू, आज हम वाइटामिन सी की बात करते हैं कि वाइटामिन सी हमें ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए इम्यूनिटी के लिए भी, हमारी किडनी को ठीक रखने के लिए, हमारी स्किन को खूबसूरत रखने के लिए, हमारे मुंह को बीमारियों से बचाने के लिए, हमारे गम्स को सेहतमंद रखने के लिए विटामिन सी जरूरी है रोजाना की मिकदार। अब प्रॉब्लम ये है कि जितना ज्यादा आप विटामिन सी के ओरिएंटेड फूड्स की तरफ आप जाते हैं, आपको कहीं ना कहीं खटास या मैदे का एक एक लड़ाई लड़नी पड़ती, तो अगर उसको किसी के साथ मिला देते हैं तो फिर विटामिन सी की वो मिकदार उतनी नहीं मिलती। तो इन्होंने ड्राइड लेमन को माइक्रोवेजी में शामिल किया और इसमें हमें फैट बहुत कम, प्रोटीन बहुत कम और विटामिन सी 48% विटामिन जो हमें इसमें शामिल कर दिया गया। ऑरेंज, ऑरेंज के बारे में तो एक साइंटिफिक डेटा बताने की जरूरत ही नहीं है कि कितनी कीमती तोहफा है कुदरत का ऑरेंज हमारी जिंदगी में, कि अगर हम रेगुलर बेसिस पे ऑरेंज लेते हैं तो हमें कितने फायदे आप सब जानते हैं, दिमाग से लेके स्किन तक, वायरस से लेके बैक्टीरिया तक और हमारी आंतों से लेके और हमारी बिनाई तक, तमाम चीज़ों के लिए ऑरेंज की जो कंटेंट है इसमें विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की एक खतीर मिकदार, विटामिन सी, फॉलिक एसिड जो कि प्रेगनेंसी ओरिएंटेड, बिफोर प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एंड आफ्टर प्रेगनेंसी की रिक्वायरमेंट, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, फॉस्फोरस, ये सब चीज़ें ऑरेंज में शामिल है और इतने ऑरेंजेस हम खा नहीं सकते। तो अगर हमें 11.54 ग्राम्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है और ये तमाम कंटेंट हमें ऑरेंजेस के एक्सट्रैक्ट के तौर पर हमें एक ऐसे प्रोडक्ट में मिल रहा है जिसको हमें हमारे मेदे को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा, वो एक टिकट में कई मजे। ग्रीन टी, सब जानते हैं ग्रीन टी के फायदों को, लेकिन आपको शायद ये नहीं मालूम कि ग्रीन टी बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करती है, शुगर को कंट्रोल करती है, एल्कोहल के इफेक्ट को ख़त्म करती है, ब्रेन स्टिमुलेंट है, वोंड हीलिंग है और आपकी ब्लीडिंग की टेंडेंसीज को भी कंट्रोल करती है। तो ग्रीन टी भी इसमें शामिल है। इसका क्या फ़ायदा है कि अगर आपके जो प्यास ज़्यादा लगती है लोगों को, अगर आप ग्रीन टी लेते हैं तो आपका हाजमा बेहतर हो जाता है, एक कंडीशन है बेरी बेरी वो उसकी डिजीज की क्योर हो जाती है, थकन कम हो जाती है, ब्रेन फंक्शन इम्प्रूव हो जाता है और मसाने की और यूरिनरी प्रॉब्लम्स कवर हो जाती है, तो ग्रीन टी वहाँ भी आपको फायदा दे रहा है। अब टेंजरीन ड्राइड पील्स जो हैं या जो छिलका है इमली का छिलका जिसको आप कहें, उसका मेडिकल नाम पेरिकार्पियम है, उसको हम खट्टी चीज को हम देखें इस्तेमाल करते हैं बलगम को ख़त्म करने के लिए, वोमिटिंग को रोकने के लिए, नौजिया को रोकने के लिए, या जब खांसी नज़ला या फ्लू होता है तो कहते हैं जी विटामिन सी
या नींबू को गर्म पानी में इमली और नींबू मिला के लोग चाय में मिला के इस्तेमाल किया करते हैं आयुर्वेदिक में भी और जनरल तिब्बा भी, और इसको भी इसमें इस फायदे की वजह से शामिल किया गया। दारचीनी, दारचीनी तो मुझे बताने की जरूरत ही नहीं कि दारचीनी कितनी इम्पोर्टेंट है, और आज साइंस एविडेंस बेस्ड हमारे पास मौजूद है। मैं आखिर में बताऊंगी कि रेफरेंसेस मौजूद हैं कि दारचीनी दांत के दर्द से लेके मुंह की खराबियों से लेके खांसी नज़ला जुकाम वायरसेस और खासतौर पर मेदे की खराबियां मेदे की सोजिश इसमें भी फायदा करता है। और इसके साथ साथ स्टार एनीस एक ऐसा बादियान जिसको आप कहते हैं जिसका इस्तेमाल लोग आप खानों में करते हैं, वो आपको मालूम है वो आपके आर्थराइटिस को भी हेल्प करता है, मेदे की जो हाथों का जो दर्द है उसको कम करता है। और लोग इसकी जो बीज है वो अक्सर लोग इसको खाना खाने के बाद चबाया करते हैं ताकि खाने हजम हो जाए, ये भी इसमें शामिल है। लौंग हमारे किचन का एक बहुत बड़ा हिस्सा, और आपको मालूम है कि लौंग सिर्फ दांत के दर्द में नहीं काम करती, पेट के कीड़े भी खत्म करती है, एंटीसेप्टिक भी है और माउथ फ्रेशनर भी है। तो लोग लौंग का एक जमाने में पान खाया करते थे, हालांकि पान खुद एक गलत चीज है, लौंग एंटीफंगल भी है। तो ये साइंस ने ये बातें साबित की और इन तमाम प्रोडक्ट्स को भी माइक्रोवेजी में मिला दिया गया। अगर अब आप वेट लूज करना चाहते हैं, फिजिकल एक्टिविटी हमारी बहुत ज्यादा नहीं है, हेल्दी डाइट हमारी नहीं है, तो एक मील अगर आप माइक्रोवेजी से कन्वर्ट कर देते हैं तो कम से कम 2 से 6 पाउंड आप एक हफ्ते में कम कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ वाजे रहे कि आपको पानी बहुत पीना है। आइए थोड़ी सी बात करते हैं कि आपका नाश्ता क्या होना चाहिए, आपका लंच क्या होना चाहिए, ताकि आप एक बैलेंस तरीके से अपने वजन को कम कर सकें। आपके पास एस्पैरेगस सीरियल मौजूद है, आपके पास फ्रूट्स मौजूद हैं, आपके पास माइक्रोवेजी मौजूद है। अगर आप सीरियल इस्तेमाल कर रहे हैं या माइक्रोवेजी दूध में दही में पानी में सलाद में या किसी रेसिपी में डाल लें तो उसका बल्क भी बढ़ जाता है, फिलिंग इफेक्ट भी आ जाता है और न्यूट्रिटिव वैल्यू भी आपको मिल जाती है। और 300 to 400 kcal आपको लंच में अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो थोड़े से राइस के साथ, थोड़ी सी वेजिटेबल्स के साथ, कोई चिकन या तो चिकन ले लें या फिश ले लें या कोई हर्बल टी ले लें, और साथ में अगर आप माइक्रोवेजी का इस्तेमाल करें तो आपकी कैलोरीज कट डाउन हो सकती है। इसी तरह रात के खाने में अगर सिर्फ 300 kcal का फोकस करते हैं तो कोई भी सूप ले लीजिए और उसके साथ आपने फिश या बीन कर्ड या प्रॉन, वो आपको मिनिमम डाइट गाइडलाइन दे सकती है। स्नैक्स बीच में कोई भूख लगती है तो आप वेजिटेबल्स ले सकते हैं, क्रैकर्स ले सकते हैं जिनमें फैट नहीं हो, ना कोई डेयरी फैट्स हो या उसके अंदर चिकनाई का कोई शामिल नहीं हो, तो वो आप अपना एपेटाइजिंग इफेक्ट के तौर पे ले सकते हैं। लेकिन फिलिंग जो है वो अगर आप माइक्रोवेजी से करते हैं 1 full meal तो दैट गिव्स यू इनफ सपोर्ट, जो एक यूनिक फूड के तौर पर आप एक कंप्लीट नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ, तमाम सब्जियों के साथ, मशरूम्स के साथ, स्पिरुलिना जो कि सुपर फूड ऑफ द वर्ल्ड है, जिसको लोग एस्ट्रोनॉट्स इस्तेमाल कर सकते हैं और जो करते हैं, WHO यूनिसेफ FDA ने उसे अप्रूव किया है, जिनको बायलोबा जो कि बेस्ट एंटी ऑक्सीडेंट के तौर पर इस्तेमाल होता है, तो वो एक कॉम्बिनेशन है जो कि आपको चिकनाई कम गजा, कम मीठी गजा, कोलेस्ट्रॉल फ्री हाई फाइबर गजा जिसमें खूब सारा वाइटामिन सी, बहुत सारा कैल्शियम, इनफ आयरन टू मेंटेन योर हीमोग्लोबिन शामिल है। तो ये एक ऐसा टॉक्सिक एलिमेंट को ख़त्म करने का जरिया भी है जो कि हमारी बीमारियों की वजह है। और आपको मालूम है कि हम बीमार 2 ही वजह से होते हैं, या तो हमारा टॉक्सिन्स हमारे बॉडी में बन रहे हैं या बाहर से आ रहे हैं, या हमारी बॉडी की जो सिस्टम्स हैं वो अनबैलेंस्ड, और इन अनबैलेंस सिस्टम को बैलेंस करना है तो भी हमें लाइफस्टाइल, डाइट, पानी, नींद, स्ट्रेस को कंट्रोल करके, और डिटॉक्स अगर करना है तो पानी से डिटॉक्स करना पड़ेगा, एल्कलाइन फूड से डिटॉक्स करना पड़ेगा, और वेस्ट को बढ़ाना पड़ेगा, एलिमिनेट करना पड़ेगा वेस्ट प्रोडक्ट्स को, ताकि वो बॉडी में रुकने ना पाए। और ऐसी चीजों के लिए फिर हमें हाई फाइबर डाइट चाहिए होगी, और वही हमारा वेट कंट्रोल प्रोग्राम का एक बेहतरीन जरिया भी बन सकता है। तो अगर आप स्टडी के लिए जानना चाहें कि ये तमाम इंफॉर्मेशन माइक्रोवेजी की कंटेंट की
साइंटिफिकली नॉन डीएक्सएन प्लेटफॉर्म ने अगर प्रूव किए तो ये वो तमाम टीचर्स हैं, ये वो तमाम वेबसाइट्स हैं कि जिस पे जाके आप मजीद इंफॉर्मेशन इन इंडिविजुअल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स की ले सकते हैं और इनके फायदे चुन सकते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि माइकोविजी के इस्तेमाल से कोई नुकसान हो किसी को, यानी कंप्लीट सेफ फूड जो कि अल्टरनेट हो सकता है किसी भी गजा का। फर्ज करें इस वक्त गजा की कमी है या क्वालिटी ऑफ फूड की कमी है और आपको याद रखना है, आप नहीं चाहते कि आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना है, तो माइक्रोवेजी एक ऐसे हम जैसे सुस्त लोगों के लिए बेहतरीन एक आला है, एक निजात का जरिया है कि जिससे आप अपने मेदे को, अपनी बॉडी को और अपने दिमाग को, अपने दिल को, अपने प्रेजेंट को और अपने फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं बीमारियों से। वजन तो बात अपनी एक इम्पोर्टेंस रखती है, लेकिन जो दूसरी प्रॉब्लम्स हैं आपकी बॉडी को, जो धड़के हैं टॉक्सिन्स की वजह से या इम्बैलेंसेस की वजह से, एनवायरमेंटल पोल्यूशन की वजह से, वबाओं की वजह से, अगर हम ऐसे डिटॉक्सिफाइंग एजेंट्स रेगुलर बेसिस पे लेते रहते हैं, हमारी फैमिली लेती रहती है, तो हम बेफिक्र हैं कि हमारे जो शुरते हैं, हमारी जो फौज है हमारे बॉडी के अंदर, वो इम्यूनाइज हो रही है, उसकी कुमक आप रोजाना आप उनको दे रहे हैं ताकि वो फाइट बैक कर सकें। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जिसमें आपकी इंग्रेडिएंट्स को समझने के लिए, जानकारी के लिए और भी आपके पास ही रेफरेंसेस मौजूद हैं कि आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, लेकिन देर इज ऑलवेज अ वे टू इम्प्रूव, देर इज स्टिल टाइम टू इम्प्रूव योर सेल्फ। तो कोशिश करें कि पहला स्टेप तो लें, यू मे टेक सम टाइम टू रीच द गोल, लेकिन यू हैव टू टेक द फर्स्ट स्टेप। हो सकता है आज आप वहाँ सोचेंगे, कल उस सोच को अमली जामा पहनाएंगे और परसों जब वो अमली जामा पहन लेगा तो इंशाल्लाह ताला आपके जिस्म की तवानाई, आपके जिस्म की तंदुरुस्ती, आने वाले दिन की खूबसूरत सेहत के साथ, बचत के साथ और एक क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ आप अपने आप को रख सकेंगे, उन धड़कों से बच सकेंगे कि जो आपको खानदानी तौर पर हैं, माहौलियाती तौर पर हैं या आपकी ख़राब आदतों की वजह से हैं, लैक ऑफ मोबिलाइजेशन की वजह से हैं। तो इट्स अ टाइम फॉर रियलाइजेशन नाउ, वो अब हम वापस अपने नॉर्मल जिंदगी को रिज्यूम करने जा रहे हैं, तो हमें अपने सोचना होगा कि हमने क्या खोया क्या पाया इस लॉकडाउन ने, जहाँ हमें इंफॉर्मेशन दी है, जहाँ हमें तौबा के दरवाजे पर खटका देने के लिए सलाहियत दी है, वहाँ हमें तालीम हासिल करने का भी एक जरिया मिला है कि हम घर बैठ के ये मालूमात हासिल कर सकते हैं कि क्या हमारे लिए अब तक हमने क्या गलतियाँ की हैं, क्या हमें अपने आप को संभालना है, अपने ख़ानदान को संभालना है, और बग़ैर दवाओं के, बग़ैर किसी एक्स्ट्रा एफर्ट के, अगर हमें कोई ऐसी चीज़ मिल जाती है जो कि हमें ज़्यादा फ़ायदा दे सकती है, तो अक्लमंदी यही है कि इसके इस्तेमाल से अपने आप को बेहतर करें। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह आप सबको अपने घरों में महफूज रखे, उम्मीद है कि आपको माइकोविजी के बारे में थोड़ी जानकारी आज मिल गई होगी। अगर आपके कुछ सवालात हों तो मैं चाहूँगी कि आप इस वक्त अभी हमारे पास 10-15 मिनट हैं तो वो सवाल आप कर सकते हैं। जी बाबर, थैंक यू सो मच डॉक्टर अस्मा मुनीर। नाउ वी आर जस्ट एक्सपेक्टिंग द क्वेश्चन रिगार्डिंग माइकोविजी। इतना बेहतरीन तरीके से सारे मतलब साइंटिफिक बैकग्राउंड से हमें पूरा समझाया डॉक्टर, इट वाज अ ग्रेट प्रेजेंटेशन, बिकॉज़ नॉर्मली व्हेन यू आर टेकिंग द प्रेजेंटेशन यू विल कंसीडर 2-3 प्रोडक्ट्स, दिस टाइम यू आर ओनली फोकसिंग, आप सिर्फ एक ही प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करके इतना बेहतरीन तरीके से ये जो प्रेजेंटेशन दिया, थैंक यू सो मच डॉक्टर अस्मा मुनीर। नाउ वी विल गो फॉर क्वेश्चंस। अगर किसी को भी अगर कोई सवाल पूछना है डॉक्टर से, आप लोग अभी सवाल पूछ सकता है, मैं वो रीड आउट करके डॉक्टर को देंगे, उसका जवाब आपको मिल सकता है। बाय चांस आपका कोई सवाल नहीं है तो आप लोग बाद में ईमेल, दो सवाल मेरे पास कुछ लोगों ने जो मुझे बताए थे, तो मुझसे अक्सर लोग करते हैं कि इसको कब तक लेना है और किस तरह और क्या रेसिपीज हैं, तो वो रेसिपीज भी मैं बता दूं आपको, और कौन ले सकता है और इसकी कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन किसी दवा के साथ तो नहीं। ये दो तीन सवाल मेरे पास थे जो लोगों ने मुझसे पहले किए, तो मैं ये तीन सवालों का जवाब देती हूँ। पहला सवाल तो ये था कि कितना इस्तेमाल करें, इसका स्कूप जैसे मैंने बताया
एक स्कूप आप पानी में डाल के या थोड़े से दही में डाल के, दही में डाल के, हम लोग तो रमजान में अफ्तार भी इसी से, थोड़ा सा कोकोजी मिला लीजिए, थोड़ा सा जैसे आप खीर बनाते हैं उस तरह आप इसको दो चमचे से वो इस्तेमाल कर लीजिए, बहुत आसानी से पैलेटेबल होता है और मजे का बन जाता है। चूंकि इसके अंदर लाइम, इमली, नींबू और ये आपके ऑरेंजेस हैं तो इसका टेस्ट बुरा नहीं है। इसको आप पानी में भी मिलाते हैं, सिर्फ इसबगोल की वजह से ये जल्दी से फूलने की सलाहियत रखता है। तो कुछ लोगों को ये होता है कि इसको पानी में मिलाने से जल्दी से पी ले, तो अगर आप इसको दही में मिला लेंगे तो वो खाने में आसान हो जाता है। सैलेड में बना लें, थोड़ा सा सैलेड लीजिए, क्यूकम्बर लीजिए, थोड़ा कैरेट्स लीजिए, दो चार नट्स डाल लीजिए, एक सेब टुकड़ा डाल लीजिए, एक चमचा दही डालिए और एक चमचा स्कूप कोबेजी का, ये आपका डिनर तैयार हो जाता है। कोई एक मील ऐसे बन सकता है। अब कौन ले सकता है? सब खा सकते हैं। जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन है वो रेगुलर लें, जिन लोगों को हेमोराइड्स हैं वो रेगुलर लें पानी को बढ़ा के, और जिन जो बुजुर्ग हैं जो कम खाना खाते हैं और जिनको तवानाई भी चाहिए वो, उनको आप इसको पानी में मिला के नहीं तो दही में मिला के चमचे की तरह, खीर की तरह कोकोजी मिला के उनको दे सकते हैं। और इसके साथ रेसिपीज जूसेस में मिला के दिया जा सकता है इसको, और इसके साथ साथ बीमारियों में एज एन एडजुवेंट थेरेपी दिया जा सकता है कि जहां पर आपको खाली पेट कुछ नहीं खाना है और आपको दवा लेनी है, आपने पहले एक चमचा थोड़ा सा पानी में मिलाया, पी लिया, उसके बाद अपनी दवा इस्तेमाल कर ली, इससे आपका मैदा भी महफूज हो गया और दवा का भी कोई इंटरेक्शन नहीं है इन चीजों के साथ। ठीक है, थैंक यू डॉक्टर जी। स्पाइरुलिना और माइकोवेजी सेम है क्या, ये का सवाल है? जी नहीं, स्पाइरुलिना एक सुपर फूड है जो कि ब्लू ग्रीन एल्गी है, उसकी अपनी मेडिकल फार्मास्यूटिकल प्रॉपर्टीज हैं जो कि दवाइयों से ज्यादा अच्छी हैं। तकरीबन 300 इंग्रेडिएंट्स हैं उसके अंदर, वो एक अपनी कायनात है और वो इसमें शामिल है। देखिए, कुदरती चीजों को एक जगह शामिल करके हमने एक कॉकटेल बना दिया, और स्पाइरुलिना इज वन ऑफ द बिगेस्ट फूड जो कि आप वेट रिडक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन वो टैबलेट्स की शक्ल में है, सीरियल में है, उसमें फाइबर है, लेकिन जाहिर है कुल्ली तौर पर इतना ज्यादा फाइबर नहीं है जो साइलियम सीड्स में, साइलियम फाइबर में। तो इसका समझे एक एडेड बेनिफिट है, स्पाइरुलिना की अपनी खूबसूरती है। और लेकिन एक चमचे में कितना स्पाइरुलिना आ सकता है? जितनी मिकदार आपको चाहिए वो तकरीबन आपको 1 ग्राम के करीब पर डे आपको चाहिए, 4 से 6 स्पाइरुलिना आपको चाहिए। तो अगर आप 4-6 स्पाइरुलिना लेते हैं सुबह में और रात में एक स्कूप माइकोवेजी लेते हैं तो आपने अपनी बॉडी को इनफ प्रोटीन दे दिया। जो लोग नॉन वेज नहीं लेते हैं, चाहे वो रिलीजियस वैल्यूज हो या डॉक्टर ने मना किया है, किडनी का प्रॉब्लम है, आप स्पाइरुलिना नहीं ले सकते, वो भी माइकोवेजी ले सकते हैं क्योंकि इसमें फाइबर है और थोड़ा सा स्पाइरुलिना, इतनी ज्यादा तादाद में स्पाइरुलिना नहीं है कि जो हाईएस्ट प्रोटीन कंटेंट की वजह से गुर्दे को नुकसान पहुंचाए, उस गुर्दे को, उस किडनी को जिसको डॉक्टर ने प्रोटीन देने से मना किया। तो इसलिए लोग सवाल पैदा होता था किडनी के मरीजों को, क्या हम माइकोवेजी दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते। थैंक यू डॉक्टर। एंड देयर इज अ क्वेश्चन, एक सवाल है, हाउ लॉन्ग डू वी नीड टू टेक, कब तक माइकोवेजी लेने का है? आपकी मर्जी, आपका रिटायर। अब देखिए, आप लेना किस लिए चाह रहे हैं? अगर आप प्रिवेंशन के लिए लेना चाह रहे हैं तो आप हफ्ते में 3-4 दफा ले लीजिए, रेगुलर बेस पे ले लीजिए। और अगर आप वेट रिडक्शन के लिए लेना चाह रहे हैं तो 3-6 वीक्स मिनिमम इंस्टेड ऑफ अ मील, एक मील को रिप्लेस करना पड़ेगा। और हमारे यहाँ तो ये फ्रिज में वैसे ही रखा होता है, अगर खुदा ना खास्ता किसी को कोई प्रॉब्लम हो जाती है या हमने खुद जानबूझ के बदपरहेजी कर ली तो फौरन हमने गए अपने, मैं तो उसको मोरंजी भी मिला लेती हूँ उसके अंदर, रोजेल, मोरंजी, ये मेरा अपना नुस्खा है, मोरंजी, रोजेल और एक स्कूप मिलाया, थोड़ा पानी मिलाया और जल्दी से पी लिया। इट गिव्स यू सो रिलीफ एंड नॉन एसिडिक हो जाता है पूरा गट कि आपको खौफ खत्म हो जाता है कि कोई गलत चीज आपके पेट में अनजाने में चली गई है तो वो आपको कोई नुकसान करे। तो इट्स जस्ट लाइक अ बॉडीगार्ड कि वो आपके फ्रिज में पड़ा रहे तो अच्छा है। और आप थैंक यू डॉक्टर, रेगुलर डॉक्टर एक एक सवाल है, स्पाइरुलिना लेने का जरूरत है क्या माइकोवेजी लेने के बाद? स्पाइरुलिना अलग लेने का जरूरत है क्या? बिल्कुल है, उन लोगों को जिनको खून की कमी है, जिनको प्रोटीन ज्यादा चाहिए, जिनको कार्बोहाइड्रेट मना किया गया है, या जिनको वायरसेस की अटैक है, या जिनको कोई बीमारी है, जिनको जल्दी उस बीमारी से निकलना है, तो ऋषि और स्पाइरुलिना अलग आपको लेना पड़ेगा और माइकोवेजी आप एज ए फूड लेते रहिए।
रात का खाना आपका माइक्रोवेव जी, इस पार लेना मॉर्निंग में आपको लेना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो आप लड़ाई लड़ रहे हैं उसमें एस्पायरिना की ज्यादा मिकदार आपको चाहिए। थैंक यू डॉक्टर, धन्यवाद। एक और सवाल है, माइक्रोवेव जी ऐसे ब्रेकफास्ट और लंच यूज कर सकते हैं क्या? आपकी चॉइस है, आपकी चॉइस है। मैं तो अगर रात को आप रात को खाना चाह रहे हैं कि भाई मैं कोई अच्छे अपनी मर्जी का पसंद का खाना खा लूं, तो याद रखिए मगरिब के बाद यानी डॉन सनसेट के बाद आपको कार्बोहाइड्रेट नहीं लेना चाहिए, साइंटिफिक डेटा ये कहता है। तो फिर आपको ये बेहतरीन नाइट मील के तौर पर, डिनर के तौर पर है। और अगर आप इसे दो दफा लेते हैं टू मील्स के तौर पर और लंच हल्का लेते हैं, तो आप जल्दी वेट लॉस की तरफ चले जाते हैं और आपको कंटेंट ज्यादा मिल जाता है। तो आपकी चॉइस है। थैंक यू डॉक्टर, देयर इज अ क्वेश्चन, जिस आदमी को कोई भी खाना खाएगा या पानी पिएगा उस समय वोमिटिंग का फीलिंग आता है, उल्टी का जो फीलिंग आता है, उसके लिए माइक्रोवेव जी सपोर्ट करता है क्या? दैट मींस जो बिल्कुल करता है, मैंने आपको कहा ना इसके अंदर आपके पास जिंजर मौजूद है और जिंजर आपकी मतली को कम करता है। देखिए मतली क्यों हो रही है, अगर मतली किसी पुरानी क्रॉनिक बीमारी की वजह से तो उसका इलाज करना लाजमी है। हेपेटाइटिस की वजह से मतली है तो उसका इलाज करना लाजमी है, वो एडजुवेंट अलग है ट्रीटमेंट। प्रेगनेंसी की वजह से वॉमिटिंग है तो फिर उसके लिए आप माइक्रोवेव जी जल्दी से थोड़ा सा लेके पानी पी सकते हैं, लेकिन मोरंजी बढ़ाना पड़ेगा आपको, हो सकता है कोई दवा लेनी पड़े। बाज दफा हाइपरएमेसिस ग्रेविडारम एक कंडीशन है, प्रेगनेंसी में बहुत ज्यादा वॉमिटिंग, आप माइक्रोवेव जी तो क्या पानी भी नहीं ले सकते, तो वहां पर आपको मेडिकल सपोर्ट चाहिए। देखना यह है कि वॉमिटिंग किस लिए है, मेदे की खराबी से है, कभी कभी सिर्फ ट्रेवल सिकनेस है, आप ट्रेवल कर रहे हैं और मतली हो रही है, तो अगर आपने माइक्रोवेव जी पहले ट्रेवल से ले लिया तो आपका मैदा भी भर गया, भूख भी नहीं लगेगी, मतली का भी इंतजाम हो जाएगा। तो डिपेंड करता है किस कंडीशन की, क्योंकि नौजिया वॉमिटिंग एक सिम्टम और साइन है, वो वजह बीमारी की वजह या उसको जो चीज क्रिएट कर रही उसको भी देखना पड़ेगा, ठीक है? तो वो साइड बाय साइड हमें नोट करना पड़ेगा, ये नहीं कि सिर्फ माइक्रोवेव जी पे आप इनिसार करें। जी थैंक यू सो मच डॉक्टर। And there is one question, आपने already उसका answer already दे चुका है, जी जी। फिर भी मैं वो सवाल एक बार, वो दो बार सवाल डाला इसलिए मैं वो पढ़ लेंगे। How to lose weight? दूसरा सवाल है जो बीमार लोग ये ले सकते हैं क्या? बिल्कुल, बीमार लोग तो इसलिए ले सकते हैं कि उनको खाना वो खा नहीं सकते इतना। अगर उनको ये डाइट मिल रही है, इसके अंदर मशरूम्स हैं जो कि फुल फूड है, स्पाइरुलिना फुल फूड है, विटामिंस हैं, इसके अंदर फाइबर है जो अपने साथ उन टॉक्सिंस को लेके चले जाएगा जिसकी बीमारी में वो मुब्तला है। तो अगर उन्हें आप दही में या पानी में या दूध में आधे चमचे से शुरू करके एक चमचा दिन भर में दे देते हैं और 8-10 ग्लास पानी सारे दिन में वो लोग पी लेते हैं, तो वो अपनी अवल तो वो बीमारी नहीं होंगे इंशाल्लाह, और अगर बीमार है तो जल्दी ठीक हो जाएंगे। अच्छा, वेट लॉस के लिए आपको 4 बड़े पिलर्स हैं। क्यों है वजन ज्यादा? क्या हार्मोन का प्रॉब्लम है, डाइट का प्रॉब्लम है, लाइफस्टाइल का प्रॉब्लम है, या किसी दवा की? देखिए शुरू में जो मेरा एक स्लाइड था उसमें रीजंस ऑफ वेट गेन का था, वही चीज जो है वेट लॉस का जरिया है। यानी अगर आप अपने हार्मोन्स को सही करना है तो डॉक्टर से रिजू कीजिए, थायराइड को कंट्रोल कीजिए, हमारे पास भी मोरंजी ऋषि स्पारलिना आपके हार्मोनल बैलेंसेस ठीक करती है, लेकिन डॉक्टर का मशवरा लाजमी है। तो वजूहात ढूंढिए वेट गेन की, अगर और साथ में एक्सरसाइज, रेगुलर एक्सरसाइज के बाद भी अगर वेट कम नहीं हो रहा तो देर इज समथिंग मोर टू इट। और आजकल सबसे ज्यादा कॉमन चीज जो वेट गेन में, वो आपकी डाइट है जो हाई कार्बोहाइड्रेट है और इंसुलिन प्रमोटिंग है। तो इंसुलिन रेजिस्टेंस जिन बॉडीज में, जिन फैमिलीज में डायबिटीज है, उनके बच्चों को इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, जिसकी एक क्लिनिकल सिम्टम पीसीओ भी है खवातीन में। और जब एक दफा ये इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो गया तो फिर वो आपको वजन कम होना बहुत मुश्किल होता है। तो हमारे पास स्पाइरुलिना में इनोसिटॉल है जो इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करता है, शिटाकी मशरूम इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करता है, ऋषि मशरूम इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करता है। तो मेडिकल ट्रीटमेंट आप इंसुलिन रेजिस्टेंस का लीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, पानी ज्यादा पीजिए और साथ साथ अपनी डाइट को मेंटेन कीजिए, तो फिर आप देखिए तेजी से आपका वेट लॉस होगा इंशाल्लाह। थैंक यू डॉक्टर, धन्यवाद फॉर द आंसरिंग। एंड देयर इज अ क्वेश्चन, देयर इज अ कंसर्न, माइक्रोवेव जी यूज करने के बाद कोई रैशेस वगैरह आ सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट्स जैसे कुछ हो सकता है? एक आदमी ने जो बोला उसका लूज मोशन और उसका रीजन क्या है? हाँ देखिए, जैसा मैंने बताया ना कि ये आंतों को साफ करता है,
तो अगर बॉडी में कोई ऐसी चीज है जो स्वेल अप है हाथों में और वो कोई बल्क था, कॉन्स्टिपेशन था, उसके बाद अगर एक दो मोशन होंगे तो वो सॉफ्ट होंगे। ये डायरिया में भी यूज होता है और ये कॉन्स्टिपेशन में भी यूज होता है। तो माइक्रोवेजी चूंकि फाइबर है तो जब फाइबर कंटेंट बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बाउल मूवमेंट थोड़ी सॉफ्ट हो सकती है। ये साइड इफेक्ट नहीं है, ये आपकी डिटॉक्सिफिकेशन इफेक्ट का एक साइन है। दूसरे, जिन चीजों से आपको एलर्जी है, फर्ज करो आपको शहतूत के पत्ते से एलर्जी है तो आपको माइक्रोवेजी से थोड़ी सी एलर्जी क्रिएट हो सकता है, जो कि मैंने आज तक नहीं देखा 12 साल में। अगर किसी मशरूम से एलर्जी है तो आपको शिटाकी मशरूम खुद एंटी एलर्जिक है, स्पाइरलिना खुद एंटी एलर्जिक है, विटामिन्स की ओमेगा 3 ओमेगा 6 खुद एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो आपकी बॉडी को डिफेंस दे रहे हैं। तो शर्त यह है कि आप आधा चमचा, एक चमचा माइक्रोवेजी का हफ्ता भर लेके देखें। और पानी हम क्यों देते हैं ज्यादा, इसीलिए कि अगर कोई ऐसा टॉक्सिक इफेक्ट आपके जिस्म में है तो वो जल्दी से साफ हो जाए। और अगर कोई ऐसी बात है तो आपको पता होना चाहिए किस चीज से आपको एलर्जी है। अगर आपको मशरूम से एलर्जी है तो आप थोड़ी सी मिकदार में शुरू करें, आधा चमचा ज्यादा पानी के साथ शुरू करें एक हफ्ते तक, और अगर आपको कुछ नहीं होता तो फिर इसका मतलब आपको शिटाकी मशरूम से नहीं, किसी और मशरूम की वैरायटी से एलर्जी है। मुझसे किसी ने सवाल किया था कि अगर हमें मशरूम से एलर्जी है तो क्या हम मशरूम ले सकते हैं, डिक्सन में भी तो मशरूम्स हैं सारे, 28,000 से ज्यादा किस्में हैं मशरूम्स की, कौन से मशरूम से आपको एलर्जी है ये आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो अगर ये खुद एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज रख रहे हैं तो फिर ये एलर्जी प्रमोट करना इनका चांस जरा कम है। अगर होता है तो वो फिर आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा या उसको डाइल्यूट करना पड़ेगा, अपने आप को इम्यूनाइज करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा लेके, रेगुलर डोज में नहीं, थोड़ा थोड़ा लेके हफ्ता भर 10 दिन, उसके बाद उसकी डोज हमें बढ़ानी पड़ेगी पानी की मात्रा के बढ़ाने के साथ। थैंक यू डॉक्टर, धन्यवाद। एक और सवाल है, लेडीज रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम के लिए कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है? हाँ, ये इस मौजू से हटके है लेकिन हमारे माइक्रोवेजी में भी सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो वेट का है ना रिप्रोडक्टिव हेल्थ में, दुनिया आज ये कहती है कि 45-50% हार्मोनल प्रॉब्लम जो है वो ओवरवेट होने की वजह से, इनफर्टिलिटी या अर्ली प्रेगनेंसी लॉस या रिकरेंट मिसकैरेजेस जो है उनका ताल्लुक भी कहीं ना कहीं जो तान टूटती है वो वेट पे टूटती है। तो अगर आप उस तरफ से देखें तो माइक्रोवेजी आपको हेल्प कर रहा है उस रिप्रोडक्टिव हेल्थ को मेंटेन करने में। हमारे जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए, चूंकि आज का मौजू नहीं है लेकिन चूंकि आपने सवाल किया और 2 मिनट मेरे पास हैं तो मैं आपको वो फॉर्मूला बता दूं जिसको मैं सी मिसेस का नाम देती हूँ, CMRS। कॉर्डिसेप्स वो मशरूम जो दौरान खून बढ़ाता है, माइक्रोवेस्कुलेचर को ठीक करता है। तो जिस जिस ऑर्गन का वेस्कुलेचर अच्छा होगा वो सही काम करेगा, अब चाहे वो टेस्टिस हो, ओवरीज हो, ब्रेन हो, आईज हो, कुछ भी हो, तो कॉर्डिसेप्स वहाँ हेल्प करेगा और सेक्सुअल डिजायर्स को भी बेहतर करेगा। मोरंजी हार्मोनल बैलेंसिंग करता है, एक लंबी फहरिस्त है उसके फायदे की रिप्रोडक्टिव हेल्थ में। यंग रखता है एंटी एजिंग, जो आजकल हम देख रहे हैं ओवेरियन एजिंग या प्रीमेच्योर ओवेरियन एजिंग बहुत ज्यादा हो गई, तो जब हम इन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं ये सारे के सारे एंटी एजिंग है, तो आपकी ओवरीज भी स्लो हो जाएंगी एजिंग प्रोसेस के लिए, तो इम्प्रूव करेगा। सेकेंडली ऋषि चूंकि डिटॉक्स करता है, रिपेयर करता है, तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी हेल्प करता है। 6-10 months of regular use of Rishi, Spirulina 1-2 grams, Morinzi or Cordyceps. अगर कोई deficiency disorder की वजह से reproductive ailment है तो वो आपको help कर सकता है, provided tube block ना हो, sperm normal हो और आपकी regular cycles हो, तब आपकी जो deficiencies हैं उनको सही करने के लिए, polycystic को manage बेहतर करने के लिए, weight reduction के लिए, ये तमाम प्रोडक्ट्स आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स देते हैं। इसको आप शॉर्ट टर्म में दवा मत लीजिए कि एक दफा खाया अब मुझे फौरन ठीक हो जाना है, इट मे टेक 3-6 months टू गिव यू वन साइन ऑफ रिलीफ। थैंक यू सो मच डॉक्टर। एक और सवाल इस पाइल्स को लेके, माइक्रोवेजी कितना फायदेमंद है पाइल्स रिमूव करने के लिए, दैट मींस उसका सॉल्यूशन। वही बात हो गई, सारी रात कहानी सुनी, सुबह पूछा तो लखा मरती की औरत। हाँ, ये पूरा डॉक्टर ने एक्सप्लेन किया था, या पूरी ये बात इसी फाइबर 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 की कहानी चल रही है कि कॉन्स्टिपेशन जड़ है हेमोरॉइड्स की एक बहुत बड़ी वजह, और भी वजूहत है उसकी,
उसकी वजूहत आपका स्ट्रेन है, आपकी खांसी है, आपको ऑपरेशन है, आपका वजन भी हेमोराइड्स को बढ़ाता है, आपकी बहुत सारी वजूहत है। अब कौन सी वजह उसमें है, उस वजह को ठीक करना पड़ेगा। अगर नसें फूल गई हैं और तो उनका फिर काटना ही लाजिम है। अगर बाहर आ गए, पाइल की का ग्रेड क्या है, कौन से ग्रेड का हेमोराइड्स है, उसके हिसाब से उसका ट्रीटमेंट है। लेकिन जो वजह है, मेन वजह हेमोराइड्स की कॉन्स्टिपेशन है और लैक ऑफ फ्लूइड्स है और लैक ऑफ फाइबर है, और जो ये माइक्रोवेजी आपको पूरा करता है। तो अगर आप रेगुलर माइक्रोवेजी यूज करें लोकली हेमोराइड के ऊपर, आप ऑयल विद टी ट्री क्रीम इस्तेमाल करें लोकली जहां पर सूजन वर्म है हेमोराइड की, टूथपेस्ट का थोड़ा सा वो पेस्ट लेके ऑयल में मिला के उस जगह इस्तेमाल करें, तो ब्लीडिंग भी रुक सकती है, स्वेलिंग भी कम हो सकती है, और कोल्ड स्पंजिंग करें। मेडिकल ट्रीटमेंट जरूर लें, क्योंकि बाज़ुकात पाइल अंदर से आ रहा होता है, पाइल की ग्रेड्स हैं, तो रीजनिंग जरूर करें, डाइट से इसको इस तरह मैनेज करें। थैंक यू डॉक्टर। किसी को यूट्रस स्वेलिंग है, कैन दे टेक अ माइक्रोवेजी फॉर डाइटिंग? ऑफ कोर्स, देखिए यूट्रस की स्वेलिंग की बहुत सारी वजूहत हैं, बीमारी से लेके और कैंसर तक, ज्यादा बच्चों की पैदाइश से लेके और फाइब्रॉइड की मौजूदगी तक, तो वो किस वजह से स्वेलिंग है। अगर वो सिर्फ जख्म है उसके अंदर, तो फिर जख्म का इलाज लाजमी है, उसमें एंटीबायोटिक्स भी चाहिए, क्वालिटी ऑफ डाइट भी चाहिए। माइक्रोवेजी तो आपको वैसे भी फाइबर डाइट दे रहा है, बहुत सारी फायदे दे रहा है, लेकिन उसकी वजह को ट्रीट करना पड़ेगा। उससे आप सरफे नजर नहीं कर सकते, क्योंकि मैं आपको फिर याद दिला दूं कि जिस प्लेटफॉर्म से मैं आज बात कर रही हूँ, ये कोई क्लिनिक या हॉस्पिटल नहीं है, ना हमारे प्रोडक्ट दवाएं हैं। तो दवा के तौर पर अगर आप इसे फोकस करेंगे तो आपको डिप्रेशन होगा, क्योंकि दवा फौरी काम करती है, ग़िज़ा स्लोली काम करती है, मिलियंस ऑफ सेल्स को ठीक करके। तो दवा और ग़िज़ा जब साथ काम करती हैं तो ये ताली बजती है, ये हाथ हमारी ग़िज़ा का, ये हाथ हमारी दवा का। तो अगर स्वेलिंग की वजह दवा ट्रीट करेगी, ये उस स्वेलिंग को होने से रोकेगी, तो वहां पे आपको हमारा ऋषि, स्पायरलिना, कॉर्डिसेप्स, माइक्रोवेजी, मोरेंजी, ये तमाम चीजें वहां फायदा कर सकती हैं। लेकिन वजह ढूंढनी है, तहकीक करनी है, डायग्नोस करना है। थैंक यू डॉक्टर। देयर इज वन मोर क्वेश्चन, डायबिटिक्स पेशेंट्स को माइक्रोवेजी कैसे काम करेगा, कैसे वो इंसुलिन को कंट्रोल करेगा? उसके मैंने अभी आपको बताया, इसमें स्पायरलिना मौजूद है जो कि शुगर कंट्रोलिंग ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, और ज्यादा फाइबर, आपको पता है कि फाइबर जब गट में हो तो वो शुगर को एब्जॉर्ब होने में देर करता है। अगर मैं एक तेल, इसकी मिसाल मैं ऐसी देती हूँ कि छोटे छोटे प्लास्टिक का बारीक फाइबर लीजिए और एक थोड़ा सा तेल लीजिए और उस तेल के अंदर आप फाइबर्स डाल दीजिए, वो तेल जो है वो सारे फाइबर्स के साथ चिपक के अपनी एब्जॉर्प्शन डिले हो जाएगी, हाथ के अंदर नहीं जाएगा या उसके किनारों पे नहीं लगेगा ग्लास के। तो यही काम फाइबर करती है। फाइबर कोई भी गैर जरूरी चीज आपको खून में नहीं जाने देता, चाहे वो नमक हो या चीनी हो या चिकनाई हो, कोई टॉक्सिन हो, कोई पैरासाइट हो या कोई बैक्टीरिया हो, ये सब आपके उस आंतों की, उस गटर की सफाई करता है। Thank you so much, Doctor. Can we wind up now? I think there are so many congratulation messages and chat coming. The people were enjoying. लोग बिल्कुल enjoy कर रहे थे डॉक्टर आपका सेशन से। बहुत ज़्यादा questions भी आपने, जो सवाल का जो जवाब आपने दे दिया। Thank you so much and thank you all viewers, all members, leaders who are watching this program. And ये जो program YouTube में भी available होगा, डॉक्टर का प्राइवेट यूट्यूब चैनल है उसमें भी अवेलेबल होगा, और डीएक्सएन मिडिल ईस्ट का चैनल है उसमें भी अवेलेबल होगा, और फेसबुक में ऑलरेडी लाइव जा चुका है। थैंक यू सो मच, नाउ वी विल मीट अगेन विद इन अ डे। थैंक यू सो मच डॉक्टर। गुड मॉर्निंग, स्टे सेफ, स्टे होम, बट स्टार्ट वर्किंग नाउ ऑन योर बॉडी। थैंक यू वेरी मच। गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू ऑल।